हाय गाइस, ये वाल नीचे बेसिक लगा रहे हैं अभी। मैं आपको पूरा दिखाता हूँ। हो गया हमारा फ्लश कमोड है ये। देखिए इसको मैं फ्लश मारूंगा। ये हो गया मेरा हैंड स्प्रे शावर। ये हो गया उस्ताद सागर। यहाँ बेसिन लगा है, सोने का नल है। ये वाल मिक्सचर है, ये होते हुए सीधा शावर। आपको शावर भी चला के दिखाता हूँ। यहाँ देखिए स्लोली स्लोली शावर आ रहा है। हो गया।